Bismillahirrahmanirrahim. This is going to be a lecture based on Unit 4 and 5 from Focus on Comprehension. This is going to be a lecture for December 23rd and 24th. In Unit 4, we are going to examine the structure of the information text. Let us first examine the types of informative writing. The first type is the literary non-fiction. It tends to be a shorter writing. Iske examples are memoirs, essays, and autobiographies. Memoirs yaaddaashtein hoti hain. Essays, of course, as you know. An autobiography is basically the life history of someone that is written by the person himself or herself. Expository writing has written cues that make it easier for readers to scan information, for example, pictures, graphics, graphs, chronological details. Expository writing mein normally jaise jaise non-fiction piece of text aage badhta hai, to uske andar information hame step-wise, stage-wise, pictures or graphics ki help se hame di jati hai. The third type is the argumentative or persuasive writing, which advocates a piece point of view. For example, dogs are better than cats. So you might be told to write an argumentative essay or a persuasive writing. Persuasive writing, argumentative writing ko hum kafi detail mein discuss kar chuke hain. In the argumentative piece of writing, normally hamare paas ek point of view hota hai and we give the equal space to both the point of views before we reach a conclusion. Persuasive writing ke andar हमने एक पॉइंट ऑफ व्यू के साथ स्टिक करना होता है और हम उसी को ही आगे लेकर चलते हैं. फॉर एग्जाम्पल, डॉग्स आर बेटर देन कैट्स. नाउ इन दिस क्यू, ये क्यू एक दिया गया है, यू माइट बी आस्क्ड टू राइट अ पैराग्राफ और एन एसे बेस्ड ऑन दिस टॉपिक. सो अबाउट दिस टॉपिक यू कैन टेल इन दैट आर्ग्यूमेंटेटिव पैराग्राफ और एसे दैट हाउ डॉग्स आर बेटर देन कैट्स. You can give the point of view of the both sides before reaching a conclusion. The fourth type of informative writing is procedural writing. It is a step-by-step guide, for example, a cookbook. Procedural writing, hum apne sabse pehle lecture mein discuss kar chuke hain. If you want to go back to that very first lecture, that was regarding the information, that was regarding the introduction to the types of fiction and non-fiction text. तो पहले आप वो लेक्चर देखें और दोबारा इस लेक्चर पर आएं. प्रोसीजरल राइटिंग में स्टेप बाय स्टेप गाइड दी जाती है. इसका सबसे जो एग्जांपल है कॉमन वो कुक बुक है, जिसके अंदर स्टेज वाइज एक रेसिपी जो है वो प्रोग्रेशन दिखाई जाती है. पहले उसमें इंग्रेडिएंट्स होते हैं और सबसे पहले रेसिपी का बताया जाता है, व्हाट द नेम ऑफ द रेसिपी इज. द सेकेंड स्टेप इज टू गिव द इंग्रेडिएंट्स एंड द थर्ड स्टेप इज द मेथड. और मेथड भी एक स्पेसिफिक प्रोसीजर को फॉलो करता है. एंड वी विल बी डन विद द यूनिट 4, देन बाय द एंड ऑफ दिस यूनिट यू विल बी एबल टू एग्जामिन अ वैरायटी ऑफ वेज इंफॉर्मेशन इज कन्वेड थ्रू होल टेक्स्ट. तो आपके यूनिट 4 का मकसद क्या है, आपको इस चीज के लिए प्रिपेयर करना कि किस किस तरह के टेक्स्ट आते हैं, इंफॉर्मेशन उसमें किस तरीके से आपको दी जाती है और आपने उसको इंटरप्रेट कैसे करना है. बी एबल टू समराइज एन इंफॉर्मेशन टेक्स्ट. सो समराइजिंग स्किल इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फ्रॉम द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू. यू शुड लर्न बाय द एंड ऑफ दिस यूनिट हाउ टू समराइज द इंफॉर्मेशन टेक्स्ट. आगे जाकर हम डिस्कस करेंगे कि इंफॉर्मेशन टेक्स्ट में इंफॉर्मेशन किस तरीके से डिवाइडेड होती है. डिवेलप योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ अ कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन टेक्स्ट. तो सबसे पहले आपको एक कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन टेक्स्ट जो है उसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना ज़रूरी है. एंड फॉर दैट ऑफ कोर्स यू नीड टू गिव सम टाइम टू द टेक्स्ट. आपको पहले उसको पढ़ना होगा, पढ़ने के साथ साथ समझ के आप पॉइंट्स को अंडरलाइन करते रहेंगे. बी एबल टू राइट अ समरी इन द फॉर्म ऑफ अ पर्सुएसिव टेक्स्ट. सो यू विल बी एबल टू राइट अ समरी. समरी उसी स्टेप्स को फॉलो करेगी जिस स्टेप्स में ओरिजिनल टेक्स्ट लिखा गया होगा. ये आगे जाकर हम देखेंगे कि आपने इन सारे स्टेप्स को कैसे फॉलो करना है.
This should be your target. You need to tell yourself that in this unit, I need to learn. As students, you need to learn what? That writers use a variety of techniques to organize and present information in a text. These may include direct quotation, chronological sequence, and logical sequence. Chronological sequence date-wise hota hai, logical sequence step-wise hota hai. A writer guides his or her reader through the text. This involves the use of a variety of connectives and cohesive devices. For example, firstly, then despite. So, we discussed in the previous lecture that many writers use connectives as a very first word for each paragraph ताकि हर paragraph को एक दूसरे से connect किया जा सके. अगर आप कोई process explain कर रहे हैं information text में या किसी चीज़ के बारे में information दे रहे हैं तो फिर आप कनेक्टिव यूज़ करते हैं. कनेक्टिव यूज़ करने से आपको पता चलता है कि ये कौन सी स्टेज है और कौन सी स्टेज इससे आगे आने वाली है. This text has been taken from your book Focus on Comprehension. This text is quite important from the examination point of view. That is why I have included this in today's lecture. Why? Because in the past papers, if you happen to look at the past papers from the Punjab University website, you will happen to come across a paper that had a question. Usme question pucha gaya tha ke Kasper Hauser ki jo लेसन आपके फोकस ऑन कॉम्प्रिहेंशन में एक कैस्पर हाउजर से रिलेटेड टेक्स्ट दिया गया है. सो यू हैव टू राइट अ समरी फॉर इट. तो पूरा का पूरा टेक्स्ट एग्जाम में नहीं आया था लेकिन समरी लिखने को दी गई थी. सो दैट इज व्हाई वी आर गोइंग टू एनालाइज दिस टेक्स्ट टुडे. ऑन March 6, 1828 इन न्यूरमबर्ग अ यंग मैन इन पेजेंट ड्रेस एंड विद द डिमीनर ऑफ एन इंटॉक्सिकेटेड पर्सन. डिमीनर का मतलब है बिहेवियर. Handed a letter to one of the citizens of the town. Intoxicated ke shayad wo nashe mein tha. It was addressed to the captain of the 4th Escadron of the Solishay regiment and read as follows. I send you a boy who wishes faithfully to serve his king. This boy was left in my house the 7th day of October 1812 and I am myself a poor day laborer. Who have also 10 children and have enough to do to maintain my own family. Since 1812, I have never suffered him to take a single step out of my house. ये कैस्पर हाउजर के बारे में, ये एक मेमोयर है. कैस्पर हाउजर की जिंदगी के बारे में लिखा जा रहा है और शुरुआत कैसे हुई है कि 6 मार्च 1828 को न्यूरमबर्ग में एक नौजवान आदमी जो कि एक पेजेंट ड्रेस यानी कि एक किसान के ड्रेस में था, उसने एक लेटर जो था वो पकड़ाया एक कैप्टन को. अब इसके अंदर जो एक चीज़ इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आप इसके अंदर, लेट मी गेट माय पेन. ओके, नाउ लुक एट दिस वेरी लास्ट सेंटेंस. सिंस 1812 आई हैव, ये पूरा का पूरा सेंटेंस मैं इसको ब्रैकेट कर रही हूँ. ये पूरा का पूरा सेंटेंस जो है ये क्रोनोलॉजिकल रिकाउंट ऑफ द स्टोरी. आप ऊपर भी देखेंगे कि ये डेट्स जो हैं वो आपको यहाँ पर नजर आ रही होंगी. आपको यहाँ पर डेट्स नजर आ रही होंगी March 6, 1828. उसके बाद यू कैन सी द 7th डे ऑफ अक्टूबर 1812. ये क्रोनोलॉजिकल बेसिकली ऑर्डर है यानी कि वो पहले चला है कि 1812 में जो था वो पहले ये लड़का इस आदमी के घर आया था. तो ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है यानी कि उसने शुरू से उस पॉइंट का स्टार्ट लिया है कि कैसे शुरू से वो लड़का उसके घर में मौजूद था. Casper did not know how to use his fingers. His gait was that of an infant learning to walk. Gait का मतलब है चाल. He walked by placing both the ball and heel of the foot down at the same time, and the physician who examined him reported an abnormality of the bone structure of the knee.
He hated meat and alcohol, preferring bread and water, and referred to people as bois and animals as ross, a word meaning horse. He paid no attention to chiming bells at first, but eventually began to notice their sound. Caspar was therefore capable of speech, but it was mainly incoherent. इनकोहेरेंट का मतलब कि बहुत ही टूटी फूटी और अजीब सी एक दूसरे से डिसकनेक्टेड सी स्पीच थी. ही वॉज एबल टू टेल द मेयर दैट ही हैड लिव्ड इन अ सेल इन न्यूरमबर्ग ऑल हिज लाइफ एंड ही डिड नॉट नो इफ इट हैड बीन डे और नाइट. व्हेन ही अवोक ही वुड फाइंड वाटर एंड ब्रेड. समटाइम्स द वाटर हैड अ बैड टेस्ट सो ही वुड स्लीप फॉर लॉन्गर पीरियड्स ऑफ टाइम. देयर वॉज अ मैन विद हिम हु अपीयर्ड टू हैव बीन हिज कीपर. इस सारे पैराग्राफ के अंदर कैस्पर से रिलेटेड छोटी छोटी डिटेल्स दी गई हैं. इन डिटेल्स में से सबसे ज़्यादा जो बात कॉमन है वो क्या है कि कैस्पर का जो स्पीच थी, कैस्पर का जो फिजिकल बिहेवियर था, वो सब कुछ नॉर्मल नहीं था. उसकी यानी कि स्पीच भी इफेक्टेड थी, उसकी सेंस ऑफ हेयरिंग भी इफेक्टेड थी, उसकी सेंस ऑफ टेस्ट जो थी यानी कि खाने पीने में उसकी इतनी कोई पसंद नहीं थी. और फिर इसके अंदर सबसे लास्ट बात यह है कि कैस्पर जो है उसको टाइम का कोई अंदाज़ा नहीं था. मैं ये आपको क्यों बता रही हूँ कि आपने जब कोई भी टेक्स्ट पढ़ना है तो इस तरीके से पढ़ना है कि आप उसमें से मेन जिस्ट जो है उसका मेन आइडिया समझने की कोशिश करें कि आखिरकार उसमें क्या कहा जा रहा है. कैस्पर वॉज विजिटेड बाय द ज्यूरर फ्यूरबाख इन जुलाई 1828 हु रिपोर्टेड ऑन हिज लिंग्विस्टिक एबिलिटीज. अब यहाँ पर आप देखें कि ये लफ्ज़ आया है लिंग्विस्टिक एबिलिटीज़ का. प्लीज़ एक्सक्यूज द नॉइज इन द बैकग्राउंड, देर आर किड्स प्लेइंग इन द स्ट्रीट. ओके, लिंग्विस्टिक एबिलिटीज़. अब यहाँ पर ये लिंग्विस्टिक एबिलिटीज से हमारे सामने क्या बात आई है कि ये पूरा का पूरा पैराग्राफ जो है वो लिंग्विस्टिक एबिलिटीज से रिलेटेड है. अच्छा, अब ये एक इन्वर्टेड कॉमर्स में है. तो इन्वर्टेड कॉमर्स में होने का क्या मतलब है कि ये ओरिजिनल जो कैस्पर हाउजर के बारे में हमें जो इंफॉर्मेशन दी गई है ये उसमें से ओरिजिनल वर्ड्स हैं, एज इट इज़ हैं, और इनमें कोई भी चेंज नहीं किया गया. ऊपर आपने बगैर इन्वर्टेड कॉमर्स के पढ़ा, इसमें से सिर्फ एक वर्ड जो है वो ये एक दो वर्ड्स बताए गए हैं कि कैस्पर क्या कहता था. पर ये पूरे के पूरे इन्वर्टेड कॉमर्स में जो ये आपको एक पैराग्राफ नज़र आ रहा है ये एग्जैक्ट जो कैस्पर की ज़िंदगी के बारे में जिसने लिखा था राइटर ने, ये उसी के बारे में यानी कि सॉर्ट ऑफ एक मेमोयर है. और किसकी तरह से मेमोयर है? ज्यूरर फ्यूरबाख, और उसने रिपोर्टिंग की थी. तो ये ज्यूरबाख के एग्जैक्ट वर्ड्स हैं. इन ऑल दैट ही सेड द कंजंक्शंस पार्टिसिपल्स एंड एडवर्ब्स वर स्टिल ऑलमोस्ट इंटायरली वांटिंग. इंटायरली वांटिंग का मतलब कि उनमें काफ़ी ज़्यादा गलतियाँ थीं और उनकी कमी थी. हिज कॉन्जुगेशन एम्ब्रेस लिटिल मोर देन द इन्फिनिटिव. कॉन्जुगेशन यानी कि अल्फाज और आइडियाज़ का एक दूसरे को जोड़ने तोड़ने का अंदाज भी बिल्कुल कैस्पर की स्पीच में नहीं था. एंड ही वॉज मोस्ट ऑफ ऑल डेफिशिएंट इन रिस्पेक्ट टू हिज सिंटेक्स. सिंटेक्स का मतलब सेंटेंस का स्ट्रक्चर. उसका सेंटेंस का स्ट्रक्चर भी ठीक नहीं था. कोई चीज़ पहले यूज़ कर लेता था, कोई चीज़ बाद में यूज़ कर लेता था. विच वॉज इन अ स्टेट ऑफ मिजरेबल कन्फ्यूजन. कैस्पर वेरी वेल. अब कैस्पर अपने आप को ये नहीं कहता था कि आई एम वेरी वेल. वो अपने आप को नाम से बुलाता था, कैस्पर वेरी वेल. Instead of I am very well, Casper shall Julius tell. Instead of I shall tell Julius. तो ये sentence का structure भी उसका काफ़ी ज़्यादा ख़राब था. The pronoun I occurred very rarely. He generally spoke of himself in the third person, calling himself Casper. If you wished him to understand immediately who you meant, you must not say you to him, but Casper. तो यहाँ पर जो पूरा का पूरा ये quotation के अंदर paragraph दिया गया है ये हमें ये बताने की कोशिश की गई है कि उसकी लिंग्विस्टिक एबिलिटीज़ यानी कि उसकी लैंग्वेज जो एबिलिटीज थी वो काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ थी. जब आपने समरी बनानी हो इस तरह के किसी टेक्स्ट की तो आप पूरी की पूरी कोटेशन को एज इट इज़ यूज़ नहीं करते. जैसा कि कल के लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि हम एज इट इज़ कोई भी चीज़ ओरिजिनल टेक्स्ट से नहीं उठाते हैं. दूसरी चीज़ ये कि आपको इसमें से मेन इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी है, और वो क्या है कि कैस्पर की जो लिंग्विस्टिक एबिलिटीज थी या जो लैंग्वेज एबिलिटीज थी वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी. उसके वो कई मेन पार्ट्स ऑफ स्पीच यूज़ नहीं कर रहा था, और सेंटेंस का स्ट्रक्चर भी जो था वो ठीक नहीं था.
Casper showed some similarities with children who are learning language in that he overgeneralized certain concepts. Overgeneralization का मतलब है कि अगर एक रूल एक जगह अप्लाई हो रहा हो तो दूसरी जगह ये समझ लेना कि दूसरी जगहों पर भी वही रूल अप्लाई होगा. All hills were mountains and a fat man was called the man with the mountain. तो उसके जहन में ये कॉन्सेप्ट था कि जितनी भी उभरी हुई चीज़ें होती हैं वो माउंटेन होती हैं. तो एक आदमी जिसका पेट निकला हुआ था वो उसको भी उसने कह दिया कि ये माउंटेन है. अब आप यहाँ पर अगर देखें तो द मैन विद द माउंटेन, द मैन विद द माउंटेन इन्वर्टेड कॉमर्स में है. ये बेसिकली कोटेशन है जो कि टेक्स्ट के अंदर इंसर्टेड है. ये कैस्पर के एग्जैक्ट वर्ड्स हैं और ये टेक्स्ट के अंदर इंसर्टेड हैं. इस तरह से भी राइटर आपको, जो राइटर का अंदाज होता है इंफॉर्मेटिव टेक्स्ट लिखने का, तो राइटर ये भी टेक्निक यूज करते हैं कि वो टेक्स्ट के सेंटेंस के अंदर ही जो है ना वो ओरिजिनल डायलॉग की का कोई पीस जो है, कोई चंक जो है वो ऐड कर देते हैं. अ लेडी हुज शॉल ड्रैग्ड ऑन द ग्राउंड वाज कॉल्ड द लेडी विद द टेल. In 1829, Casper moved to live with her Dormer's family and had made considerable progress in reading and writing. He had decided to write his memoirs. Memoirs का मैंने पहले भी बताया, याददाश्तें हैं. However, this was a project that was never finished as an assassination attempt was made upon his life shortly after he had started writing. Delirious and experiencing violent fits, he cried. Delirious का मतलब है एक बेहोशी की सी स्टेट तारी होना. वायलेंट फिट्स, उसको दौरे पड़ते थे और बहुत ज़्यादा उसमें वो वायलेंट हो जाता था. तो उसमें वो क्या कहता था, आई ऑल मैन लव डू नो वन एनी थिंग वाई द मैन किल आई हैव डन नथिंग. यहाँ वो कहना चाह रहा है कि आई लव ऑल मैन, आई हैव नॉट डन एनी थिंग वाई इज द मैन ट्राइंग टू किल मी, आई हैव डन नथिंग. यू शुड हैव फर्स्ट किल मी बिफोर आई अंडरस्टैंड वॉट इट इज़ टू लिव. Casper survived the attack, but in 1833 he was stabbed by a stranger in a park and died 3 days later. It is rumored, rumor का मतलब है अफवाहें. It is rumored that Casper had been locked away because he stood in the way of a possible succession to the state of Baden. तो Casper जो है ना, उसको इसीलिए assassination का attempt किया गया क्योंकि उसके बारे में ऐसा माना जाता था कि वो जो state of Baden है उसका कोई जो है जानशीन है. When news of his memoir writing had become public, it had become necessary to silence him in case his story revealed too much. It turned out, however, that Casper's memoirs never amounted to much more than a page of scribbled and unclear notions. क्योंकि कैस्पर की स्पीच और लैंग्वेज एबिलिटीज काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी, तो इस वजह से जो उन्होंने उसके मेमोयर के बारे में सोचा था तो हकीकत असल में वैसी नहीं थी. Considering his upbringing, it was remarkable that he learned to speak or write at all. He was not a feral child in the sense that Peter and Victor were feral. Feral means wild. वो कोई इतना wild नहीं था जैसे Peter और Victor थे जिनके पास वो रहता था. He had not lived in the wild, but he had been caged. Therefore, he had learned little about human society until he had been released at the age of 16. 16 साल की उम्र में जब उसे बाहर निकाला गया तो उससे पहले उसे ह्यूमन सोसाइटी के बारे में पता ही नहीं था. अब यहाँ पर अगर आप ये कंसिडरिंग वाला जो चंक आप देखें, अगर वेयर इज़ माई पेन, ओके, यहाँ पर जो ये वाला आप पोर्शन अगर देखें कंसिडरिंग से स्टार्ट लेके, तो ये जो है ना राइटर क्या कर रहा है, द राइटर इज़ इंटरप्रेटिंग द फैक्ट्स. उसने सारे यहाँ पर जो भी कुछ लिखा है उसने जब उसको पढ़ा, उसने उसको असेस किया, तो इन फैक्ट्स पर बेस करके उसने अपना असेसमेंट दिया है. नाउ व्हाट यू हैव टू डू फॉर दिस टेक्स्ट, यू हैव टू डू एक्टिविटी 4.2 व्हिच इज समराइजिंग द पैसेज. अब समरी के लिए आपने कैसे स्टेप्स फॉलो करने हैं वो यूनिट 5 में डिस्कस करेंगे. आप उन स्टेप्स को इस टेक्स्ट पर अप्लाई करेंगी तो आप समरी को बना सकेंगी. Now this second text is another example of the informative text. इसके अंदर बहुत ही clear तरीके से एक machine के बारे में बात की गई है. This is basically an article. So in the article below, a journalist Louis Knapp
explains the new invention. Notice how she has structured her article chronologically, taking us through each stage of the process. Chronologically in a date-wise order या step-wise order, तो ये जो इसकी writer है, journalist है, Louise Knapp, उसने हमें इस invention के बारे में बताया है, और ये machine है जिसका एक specific नाम भी है, वो हमें different stages के through जो है लेकर जाएगी. इस text को आपने ये जहन में रखकर पढ़ना है कि इस text का हम analysis करेंगे, और इस तरह के text की summary भी आपको करनी आ सकती है. So what we are going to analyze in this text के हम इसमें देखेंगे कौन कौन सी टेक्निक्स यूज की गई हैं जो कि हमारे लिए हिंट्स का काम करेंगी, और उन हिंट्स से हम अपनी समरी की कंस्ट्रक्शन में हेल्प ले सकते हैं. स्वीट ड्रीम्स मेड बाय मशीन. अ न्यू गैजेट डिजाइन टू हेल्प पीपल शेप देयर नाइटली स्लम्बर मीन्स ड्रीम्स कुड बी फुल ऑफ वट एवर द स्लीपर डिजायर्स वेदर इट बी अ डेट विद अ मूवी स्टार और विनिंग गोल्ड एट ओलंपिक्स. अब यहाँ पर अगर आप इसका जो है ना ये टॉपिक अगर आप सेंटेंस देख रही हैं जो इसका टॉपिक है Sweet Dreams Made by Machine. इससे ये इसका बेसिकली आप कह लें टाइटल है जिससे पता चल जाएगा कि ये आर्टिकल है किस बारे में. अ न्यू गैजेट डिजाइन टू हेल्प पीपल. अब ये पहले जो इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ है इसमें हमें बताया गया दैट दिस इज अ न्यू गैजेट. अब नेक्स्ट जो लाइन है ये हमें गैजेट के बारे में बता रही है. स्टैंडिंग 35 इंचेस टॉल द सपोज्ड नाइटमेयर बैनिशर हैज बीन डब्ड यूमेमी कोबो द जापानीज फॉर ड्रीम वर्कशॉप बाय इट्स क्रिएटर Japanese Takara. The dream machine comes equipped with a voice recorder, array of lights, picture frames, fragrance dispenser, selection of internally stored background music, two speakers and a timer. अब ये जो first paragraph है, जो इस page का first paragraph है, ये हमें किस चीज के बारे में बता रहा है? ये हमें बता रहा है फीचर्स के बारे में. तो मैं इसको पढ़ते हुए रफली साइड पे लिख दूंगी फीचर्स. वर्किंग इन कंजंक्शन दीज कंपोनेंट्स अलाउ यूजर्स टू डिजाइन देयर ड्रीम्स थ्रू मल्टी सेंसरी स्टिमुलाई ऑफ सेंस साउंड्स एंड मोर. तो ये जो वाला पैराग्राफ है जो अभी मैंने पढ़ा ये बेसिकली उसके फंक्शंस हैं. तो मैंने इसको हेडिंग लगा दी फंक्शंस. अब मैं हेडिंग में इसको इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जब मैं समरी बनाऊंगी तो मेरे लिए इजी हो जाएगा इस सब को एनालाइज करना. जब मैं हेडिंग खुद से दे दूंगी तो आई विल नो कि कहाँ पर क्या इंफॉर्मेशन है और मैंने उसको कैसे समराइज करना है. द जनरल कॉन्सेप्ट इज यू वुड सिट डाउन विद इट फॉर अ फ्यू मिनट्स बिफोर यू गो टू बेड सेड पीटर हार्वर्ड सीनियर मार्केटिंग मैनेजर विद टकारा यूएसए. वंस दिस इज डन ही एडेड You are ready to visit Venice in your dreams. तो ये basically जो है ना वो आप how it works कह सकते हैं. मेरे पास इस वक्त मैं जल्दी आपको ये बताना चाह रही हूँ. I don't want to waste a lot of time. तो मैं यहाँ इसको heading दे देती हूँ working. ठीक है. Okay. First, users attach a photograph or image of a desired dream to the Yumemi Kobo. अब यहाँ पर आप देखेंगे ये जो वर्ड यूज हुआ है फर्स्ट ये जो है ये कनेक्टिव है. आई विल राइट अ सी विद इट. दिस इज बेसिकली अ कनेक्टिव डिवाइस और ये आप कह लें कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है. तो ये हो गया स्टेप वन. ठीक है. ये पूरा टेक्स्ट एग्जाम्पल है आपको ये बताने के लिए कि इंफॉर्मेटिव टेक्स्ट के अंदर कैसे स्टेज वाइज इंफॉर्मेशन आपको दी जाती है. Then the hopeful dreamers concentrate on the image playing out on the desired dream in their head while making a voice recording of keywords describing their fantasy. Then जो है ना again is a connective. ये हमें बता रहा है कि stage जो है ना वो further progress कर रही है. And this is also stage two. Okay. Next they insert one of the dream machine scents in the fragrance dispenser and select accompanying music from the tracks offered in the devices database. So next जो है ना वो further एक stage आ गई. Next भी हमारा जो है वो connective device हो गया और ये हमारी हो गई stage 3. These selections are based on research done by sleep researchers who have an idea of what fragrances and music relax people the most. So there is a logic behind the selections, Harwood said.
फॉर मोस्ट लिसनिंग टू गन्स एंड रोजेज इज नॉट द वे टू गो। अब ये एग्जैक्ट जो है कोटेशन भी उस साइंटिस्ट की दी गई है। नाउ द ड्रीमर्स आर रेडी टू हिट द सैक, दे टर्न ऑन द ड्रीम मशीन एंड इट स्टार्ट टू लल देम टू स्लीप विद सॉफ्ट लाइट्स एंड सेरेनेड्स। नाउ नाउ इज ऑल्सो बेसिकली अ कनेक्टिव, और हमें बताया जा रहा है कि अब मशीन जो है वो क्या कर रही है। स्टार्ट टू लल देम, लल का मतलब है लोरी देना। ड्यूरिंग द नेक्स्ट 8 आवर्स वाइल द यूमेमी कोबोज ओनर स्नूजेस, snoozes means sleep, the device is said to activate periodically in accordance with the user's REM sleep. REM का मतलब है rapid eye movement. ये आपकी नींद का सबसे पहला हिस्सा होता है। The period associated with dreaming during which the sleeper's eyeballs jerk rapidly. So REM, REM, इसे REM sleep कहते हैं, rapid eye movement. REM occurs for around an hour and a half. The machine estimates when people Most people achieve this. This is when the dream controller is at its most active. It plays the selected music, releases the fragrance, and repeats the recorded phrase. All are geared to trigger the desired dream in the sleeping subject. तो ये जो है ना वो आपका क्या कहते हैं, ये यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये आपका पूरा का पूरा जो है वो प्रोसेस हो जाता है। डिस्पाइट ऑल दिस एक्टिविटी हार्डवुड सेड द वुड बी ड्रीमर डजंट लूज एनी ब्यूटी स्लीप। You would think it would be distracting, but the key is that it operates on a timer that coincides with REM. It basically doesn't do anything until you are in REM phase, and then these things are very low key, he said. Now, this is a direct quote, the technique that was used in the previous passage. Let me write it down here. अगर आप ध्यान से देख रहे हैं कि ये पैटर्न जो मैं फॉलो कर रही हूँ, आपको भी इसी तरह से पैटर्न फॉलो करना चाहिए जब आप किसी भी टेक्स्ट की समरी लिखना चाह रहे हैं। इस तरह से छोटी छोटी खुद की हेडिंग्स बनाने से क्या होता है, आपको पता चल जाता है कि कौन सी चीज़ कौन सी जगह पर क्या लिखा गया है। आप ज़रूरी नहीं है इस तरह की मेरे जैसी हेडिंग्स दें, आप कोई भी हेडिंग उसी वक्त इन्वेंट कर सकते हैं। यानी कि आपको उस पैराग्राफ को पढ़ के जो भी कुछ समझ में आया है आप साथ में ऐसे 1 या 2 वर्ड्स में मेंशन कर सकते हैं। तो जब आप अपनी समरी के लिए पॉइंट्स इकट्ठे कर रहे होंगे तो फिर आपके लिए आसानी होगी, फिर आप जल्दी से उन हेडिंग्स समझ जाएंगे कि आपको समरी अपने वर्ड्स में कैसे लिखनी है, फिर मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिटेल्स को आप साथ साथ अंडरलाइन करते जाएंगे। सो 8 आवर्स लेटर स्लीप टाइम इज ओवर, द ड्रीम मशीन जेंटली अवेकन्स इट्स ओनर विद डिम लाइट्स एंड सॉफ्ट म्यूजिक to avoid startling the sleeper and causing the dream to be forgotten. So ये जो है वो उसकी after stage है। So again I will write here after stage. This is for this paragraph. The way it's set up right now, it goes through a cycle of music and scents that build in a crescendo. Then it brings you out of your dream in a way that you don't forget your dream. There is no cold water reality but a gentle awakening, Harwood says. So, यहाँ तक अभी तक हार्वर्ड के वर्ड्स में बताया जा रहा है कि मशीन की वर्किंग कैसे होती है। यहाँ तक इस पॉइंट तक यानी कि हार्वर्ड सेट तक हमने डिस्कस किया कि मशीन जो है वो है क्या, उसकी फंक्शनिंग क्या है, उसके फीचर्स क्या हैं, फीचर्स क्या है, फंक्शनिंग क्या है, वो काम कैसे करती है और इसके स्टेजेस जो हैं वो क्या क्या हैं, और मज़ीद इंफॉर्मेशन जो कि हमें डायरेक्ट कोटेशन के थ्रू मिली। फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड्स, यहाँ से मशीन्स के कुछ कॉन्स जो हैं वो राइटर डिस्कस करेगा। कॉन्स का मतलब उसके नेगेटिव पॉइंट। Craig Webb, executive director of the Dreams Foundation, a group that promotes sleep research, said it is possible to guide the content of dreams. But he saw a drawback to the Yumemi Kobo. So, मैंने ये जो word है drawback, मैंने इससे clue लिया कि यहाँ पर अब drawbacks का जिक्र होगा।
Drawback, of course, means negative point. It could be an interesting toy, but one big limitation is there is no biofeedback with it. It can't tell when REM occurs. तो इसके अंदर आप देखें कि ये भी मेरा क्यू वर्ड है, क्लू है किस चीज़ के लिए कि यहाँ एक ड्रॉबैक डिस्कस किया जा रहा है वन बिग लिमिटेशन से. देर इज अ बॉल पार्क टाइम व्हेन रेम अकर्स बट इट कैन वेरी वाइडली डिपेंडिंग ऑन हाउ मच एक्सरसाइज और हाउ मच रेस्ट यू हैव हैड. बॉल पार्क, बॉल पार्किंग का मतलब होता है कि आप किसी स्पेसिफिक पॉइंट को जो है ढूंढ के उसको आप मार्क कर सकें. यहाँ पर वो हमें मशीन की लिमिटेशन बता रहा है कि क्या वो मशीन नहीं करती. वेब ऑल्सो वॉइस द कंसर्न दैट द मशीन रिक्वायर्स यूजर्स टू प्लेस टू मच पावर इन टेक्नोलॉजी. अब यहाँ पर जो कनेक्टिव यूज हुआ है ऑल्सो, इट मीन्स दैट इट इज एडिंग टू दिस फर्स्ट ड्रॉबैक, यानी कि मजीद हमें उसका ड्रॉबैक बताया जा रहा है. और वो क्या है, मैं यहाँ पर जो की एक थॉट है मैं उसको अंडरलाइन कर रही हूँ, रिक्वायर्स यूजर्स टू प्लेस टू मच पावर in technology. You are putting your trust in something that is affecting natural body cycles. This can trigger some upsetting results and cause night terrors. This may lead to you waking up screaming and throwing the thing across the room, he said. अब यहाँ पर जो है ना वो उसके exact words में एक direct quotation में बताया जा रहा है कि उसका drawback क्या है. Psychologist and dream expert Veronica Tone, lecturer at the University of California at Santa Cruz, also gave the Umemi Gogo concept a mixed review. Mixed review, अब यहाँ पर further जो है ना वो उसका evidence दिया गया है एक और जो reviewer है, एक और जो scientist है या psychologist है उसके words में, ठीक है. तो यहाँ पर जो article है वो मजीद evidence दे रहा है. It could encourage people's creativity, she said. However, she noted, you could achieve a lot of these results by yourself without having to use the props. अब यहाँ पर जो उसका point है positive वो बताया गया, और यहाँ पर जो है वो however के लफ्ज़ से हमें पता चल रहा है कि इस जगह पर उसका negative जो point है, I will write minus V here. Minus V E means negative. या नेगेटिव पॉइंट उसने बताया, यू कुड अचीव अ लॉट ऑफ दीज, यानी कि खुद ही उसने पॉइंट ऑफ व्यू दिया खुद ही. नाउ इफ यू ट्राई टू फिगर आउट कि मैंने कैसे इस पूरे टेक्स्ट को एनालाइज किया है, आपने भी जब कोई टेक्स्ट पढ़ना है समरी राइटिंग के लिए तो आपने इसी तरीके से गौर से पढ़ना है, पेंसिल अपने हाथ में लेके बैठना है और ऐसे ही अपने आपने पॉइंट्स को अंडरलाइन करते जाना है और ट्राइंग टू फिगर आउट कि ये जो मेन थीसिस स्टेटमेंट है ड्रीम मशीन के बारे में या उसके फेवर में जा रहा है या अगेंस्ट जा रहा है और कैसे स्टेजेस में फॉलो किया गया है. सो फार टकारा हैज टेस्टेड इट्स ड्रीम मशीन ओनली ऑन एम्प्लॉइज. द इन्वेंटर्स एडमिट दे हैव सम ट्वीकिंग टू डू बिफोर द डिवाइस हिट्स द मार्केट. ट्वीकिंग का मतलब है इम्प्रूवमेंट, ठीक है. तो अब यहाँ पर हमें लिमिटेशंस का जिक्र किया जा रहा है. इट हैज़ वर्कड ऑन सम एंड फॉर अदर्स इट डिडंट. इट्स वेरी मच अ रिसर्च प्रोजेक्ट राइट नाउ, हार्वर्ड सेड. तो यहाँ से जो है ना सो फार का मतलब क्या है कि अभी तक मजीद उस पर काम नहीं हुआ. तो यहाँ पर हमें उसकी लिमिटेशंस का जिक्र किया गया कि ये मशीन कहाँ तक अपनी प्रोग्रेस में जो है वो पहुँची है और मजीद उससे आगे नहीं जा सकी. बट हार्वर्ड सेड द प्रीलिमिनरी रिजल्ट्स हैव बीन वेरी प्रॉमिसिंग इंडिकेटिंग that the gadget can greatly improve the odds of experiencing a desired dream. अब यहाँ पर जो है वो conclusion आ जाएगा. Umemi Gogo will launch in Japan in May 2004 at a cost of 14,800 yen, that is $140. Takara expects the dream machine to hit American stores in early 2005. So basically this is the conclusion that has been given here. और ये basically आप इसको फ्यूचर जो प्लान है उसकी हेडिंग भी आप दे सकते हैं. सॉरी आई रन आउट ऑफ स्पेस हियर. ओके दिस इज कंक्लूजन. अगर आप इसे रीड नहीं कर पा रहे तो लेट मी वॉइस इट आउट फॉर यू. दिस इज कंक्लूजन या फिर फ्यूचर प्लान्स आप इसको हेडिंग दे सकते हैं. This will be your homework for Unit 4. You are going to do Activity 4.2 and Activity 4.5.
So now after discussing unit 4, we will move on to unit 5. Unit 5 basically unit 4 se connected hai. Unit 4 mein we learned how to analyze the text when they are given, especially the informative text. Jab aapke saamne aate hain, to aapne unka analysis kaise karna hai. Aur analysis aapne is point of view se karna hai ki information usme kis tarike se organize ki gayi hai, chronologically, step wise, date wise. और फिर आपने जब उसको एनालाइज करना है तो वो भी मैंने आपको बताया सिखाया कि हमने किस तरीके से एनालाइज करना है. नाउ इन यूनिट 5 वी आर गोइंग टू लर्न हाउ वी आर गोइंग टू पुट ऑल ऑफ दैट इंफॉर्मेशन टुगेदर इन अ समरी, यानी कि जो भी हमने एनालिसिस किया था उसको हम कैसे यूज करेंगे अपनी समरी बनाने के लिए. By the end of this unit, you will be able to develop your summary writing skills and practice writing a summary. So in the previous lecture, that is the lecture for yesterday, मैंने आपको थोड़ा सा summary writing के बारे में बताया कि summary किस तरीके से बनाई जा सकती है. Today we are doing a detailed discussion regarding it, ताकि आपको कल के लेक्चर से connection develop हो सके और आपको पता चले कि हमने information text जो हैं उसमें से हमने information कैसे निकालनी है, उसको ऑर्गेनाइज कैसे करना है और फिर हमने उसको कैसे एक समरी की शेप में लेकर आना है. सो यू नीड टू टेल योरसेल्फ दैट इन दिस यूनिट आई नीड टू लर्न एज अ स्टूडेंट व्हाट यू नीड टू लर्न. The topic sentence of each paragraph of the passage expresses one main point. So in yesterday's lecture we discussed ke har jo paragraph hota hai, chahe wo introductory paragraph hai ya body paragraph hai, har paragraph ka ek topic sentence zarur hota hai. Yani ke wo us paragraph ka main idea hota hai aur aage se pura paragraph uske direct connected hota hai. When writing a summary, employ complex sentences to ensure that each sentence contains as much information as it can. So we have already studied about the complex sentences. कि जब आप summary लिख रहे होते हैं तो कोशिश करें complex sentences use करें ताकि आप जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा information को एक ही sentence के अंदर आप combine कर सकें. There should not be superfluous details or words in the summary. Superfluous details, गैर ज़रूरी details, unnecessary details are not required in a summary. आपने टेक्स्ट में से यही देखना है, अगर एक ही पॉइंट को डिफरेंट एविडेंसेस सपोर्ट कर रहे हैं तो आपने उस पॉइंट को उठाना है रादर के आप उस एविडेंस को उठाएं. चेक स्पेलिंग एंड पंक्चुएशन इन द फाइनल वर्जन ऑफ द समरी. सो व्हेन यू विल बी डन विद द ड्राफ्ट, रफ ड्राफ्ट ऑफ द समरी, आपने सबसे एंड पर उसके स्पेलिंग, पंक्चुएशन और ग्रामर सब कुछ चेक करना है. Below is an extract from the publicity material of the South Tyrol Museum of Archaeology in Italy, reproduced with their permission. So now we are going to examine the text that is already given in your book from Focus on Comprehension. Is text ko hum analyze kis tarike se karenge? We are going to analyze and read each and every paragraph, and we are going to find out the topic sentence for each and every paragraph. Now you must remember that the topic sentence is something that cannot be found clearly. बहुत आसानी से topic sentence नहीं मिलता. हर paragraph के शुरू में भी हो सकता है, हर paragraph के end में भी हो सकता है और mid में भी हो सकता है. Topic sentence से मतलब ये कि हर paragraph का एक अपना main idea भी होता है, जो कि एक overall main idea जो होता है उससे connected होता है. So basically this this extract is about Otzi B. Eisman. Otzi B. Eisman के हवाले से जो भी कोई information है वो इस extract के अंदर मौजूद है. We are going to analyze it. So let me get my pen active. Okay. So number one reads, over 5000 years ago a man climbed up to the icy heights of the Shenalstal Glacier and died. He was found by accident in 1991 with his clothes and equipment mummified and frozen. An archaeological sensation and a unique snapshot of a Copper Age man.
तो यहाँ पर हम इसको ज़रा थोड़ा सा ज़्यादा एनालाइज करते हैं। 5,000 साल पहले एक आदमी की बॉडी मिली, जो कि 5,000 साल पहले जो था वो निकला था शनालस्टल ग्लेशियर पर, और वहीं पर ही मर गया। 1991 में उसकी बॉडी मिली। उसके साथ क्या कुछ था? क्लोथ्स, इक्विपमेंट, मम्मीफाइड एंड फ्रोजन, एन आर्कियोलॉजिकल सेंसेशन एंड अ यूनिक स्नैपशॉट ऑफ अ कॉपरेज मैन। नाउ हियर यू कैन सी दैट इट इज़ डिफिकल्ट टू फिगर आउट के इस पैराग्राफ का टॉपिक सेंटेंस क्या है, यानी कि इस पैराग्राफ में मेनली वो क्या कहना चाह रहे हैं। सो इसमें इस पैराग्राफ में वो पॉइंट आउट करना चाह रहे हैं वो आदमी जिसकी जो बॉडी थी वो बहुत साल पहले मिली। तो व्हाट वी कैन से दैट अ मम्मीफाइड एंड फ्रोजन बॉडी ऑफ अ कॉपर एज मैन वॉज फाउंड। आप इसको समैरली जो है वो ऐसे लिख सकते हैं। बेसिकली इसका टॉपिक सेंटेंस जो है वो ये है, आर्कियोलॉजिकल सेंसेशन एंड अ यूनिक स्नैपशॉट ऑफ अ कॉपर एज मैन। तो ये बाकी डिटेल्स जो हैं आपने इसको एक ही सेंटेंस में करके लिखना है। नंबर टू, फॉर सेवरल इयर्स हाईली स्पेशलाइज्ड रिसर्च टीम्स एग्जामिन द ममी एंड द आर्टिकल्स फाउंड विद इट। दे हैव बिन ऑन एग्जिबिट सिंस मार्च 1998। अब हमने ये पैराग्राफ पढ़ लिया है। इस पैराग्राफ में हमें क्या बताया जा रहा है कि जो उसकी आर्टिकल्स जो मिली थी मम्मी के साथ वो एग्जिबिट दे हैव बिन ऑन एग्जिबिट सिंस मार्च 1998। सो वी आर गोइंग टू अंडरलाइन दिस इंफॉर्मेशन, आर्टिकल्स फाउंड विद इट ऑन एग्जिबिट सिंस मार्च 1998। तो अगर आप इस पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं तो आप देखें कि मुझे जो मेन इंफॉर्मेशन हर पैराग्राफ के अंदर मिल रही है मैं उसे साथ साथ अंडरलाइन करती जा रही हूँ। नंबर थ्री, फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ मेडिसिन एंड आर्कियोलॉजी एनाटॉमिकल स्टडीज कैन बी परफॉर्म्ड ऑन अ ग्लेशियर ममी क्लियरली डेटेड टू द 4th millennium BC। BC मीन्स बिफोर क्राइस्ट। विद द एक्सेप्शन ऑफ द डैमेज लेफ्ट हिप रीजन द बॉडी इज प्रैक्टिकली इंटैक्ट थैंक्स टू मॉडर्न प्रोसीजर्स। एनाटॉमिकल पिक्यूलियरिटीज एंड पैथोलॉजिकल ऑल्टरेशंस हैव बीन डायग्नोज्ड। द रिजल्ट्स ऑफ द स्टडीज आर प्रेजेंटेड इन द म्यूजियम विद मल्टी मीडिया स्टेशन, वीडियोज एंड इंफॉर्मेशन पैनल्स। अब हमने पूरा पैराग्राफ पढ़ा है जिसके अंदर हमें पहले डिटेल्स बताई गई कि मेडिसिन और आर्कियोलॉजी की हिस्ट्री में पहली बार ऐसे हुआ कि कोई ग्लेशियर ममी जो है उसका उन्होंने एनाटॉमिकल स्टडी की, यानी कि नॉर्मली जब कोई मर जाता है तो उसकी बॉडी के ऊपर जो है वो ऑटोप्सी जो है वो पोस्टमार्टम एक परफॉर्म किया जाता है, जो पता लगाया जाता है बॉडी के डिफरेंट एरियाज जो हैं उसको एक्सप्लोर किया जाता है कि डेथ की आखिरकार वजह क्या हुई। तो उसके बाद उन्होंने बताया द विद द एक्सेप्शन ऑफ द डैमेज लेफ्ट हिप रीजन द बॉडी इज प्रैक्टिकली इंटैक्ट, यानी कि वो चूंकि फ्रोजन स्टेट में थी और सिर्फ उसका जो बायां कूला था वो डैमेज था, बाकी सब कुछ अपनी जगह ठीक था। अब ये सारी डिटेल्स दी जा रही हैं लेकिन इसमें से हमने मेन थॉट निकालनी है, और मेन थॉट उसकी आती है इस वाले पोर्शन में। थैंक्स टू मॉडर्न प्रोसीजर्स एनाटॉमिकल पिक्यूलियरिटीज एंड पैथोलॉजिकल ऑल्टरेशन हैव बीन डायग्नोज। नंबर फोर, द आइसमैन विद हिज इक्विपमेंट एंड क्लोथिंग गिव्स अस अनप्रेसिडेंटेड इनसाइट इनटू द एवरीडे लाइफ एंड द जनरल अपीयरेंस ऑफ एन इनहैबिटेंट ऑफ द एल्प्स ड्यूरिंग द कॉपर एज ओवर 5,000 ईयर्स अगो। तो आगे जो है वो इंफॉर्मेशन हमें क्या मिलने वाली है, इक्विपमेंट एंड क्लोथिंग उससे रिलेटेड। नंबर फाइव, द क्लोथिंग इज कंपोज्ड ऑफ अ कैप, हाइड कोट, ग्रास क्लोक, लेगिंग्स, बेल्ट, लॉइन क्लॉथ एंड अ पेयर ऑफ शूज। इट इज रिमार्केबल दैट नो वोवन मटीरियल्स वर यूज्ड, ओनली टैन लेदर एंड अ ग्रास क्लोक। द स्टिचिंग थ्रेड्स वर मेड मेनली ऑफ एनिमल सिन्यूज एंड ओनली इन पार्ट ऑफ प्लांट्स, अबव ऑल ग्रासेस एंड टू अ लेसर एक्सटेंट बास्ट। बास्ट का मीनिंग आपकी ये बुक के ये एंड पर दिया हुआ है, ये आप देखें सबसे एंड पे, द इनर फाइबरस बार्क ऑफ वेरियस प्लांट। अब इसमें से इस पैराग्राफ में से जो मेन थॉट है वो मेन इंफॉर्मेशन है वो क्या है, क्लोथिंग में क्या क्या चीज़ें हैं। जब आप समरी में लिखेंगे तो आप ये तमाम चीज़ें मेंशन करेंगे, और उसके अंदर से मेन डिटेल जो हमारा जिससे मतलब है वो क्या है, नो वोवन मटीरियल
मटेरियल्स वर यूज्ड। आगे की जो डिटेल्स हैं ये जो है ना उसके मेन आइडिया से रिलेटेड नहीं है। मेन हमें क्या है कि उसने क्या क्या पहना हुआ था, ठीक है, और वो जो मटेरियल था वो किस तरह का था, नॉन वोवन था। नंबर सिक्स, द आइसमैन वॉज फुली एंड एफिशिएंटली इक्विप्ड, यानी कि हमने नंबर फोर में हमने कहा कि आगे हम क्लोथिंग और इक्विपमेंट के बारे में बात करेंगे। क्लोथिंग के बारे में हमने बात कर ली, तो अब हम इक्विपमेंट के बारे में बात करेंगे। क्या है, द आइसमैन वॉज फुली एंड एफिशिएंटली इक्विप्ड फॉर हिज लास्ट ट्रिप इनटू द हाई माउंटेन्स, दिस एनेबल्ड हिम टू लुक आफ्टर हिमसेल्फ फॉर अ लॉन्ग टाइम व्हाइल ही वॉज अवे फ्रॉम होम। ही वॉज ऑल्सो इन अ पोजिशन टू रिपेयर और रिप्लेस बाई हिमसेल्फ एनी पीस ऑफ इक्विपमेंट विच गॉट डैमेज, इन पर्टिकुलर द रैशनैलिटी एंड फंक्शनैलिटी ऑफ हिज इक्विपमेंट आर वर्थ प्रेजिंग। ये इसका जो है वो टॉपिक जो है वो सेंटेंस हो गया, रैशनैलिटी यानी कि रियलिस्टिक अप्रोच और फंक्शनैलिटी यानी कि बहुत काम का उसका इक्विपमेंट था, ठीक है, ये उसकी अप्रोच हो गई। जो थॉट हमने उठा के अपने वर्ड्स में यूज करनी है वो क्या है, फुली एंड एफिशिएंटली इक्विप्ड। एक तो ये हमारे लिए हमारे मतलब की लाइन है, दूसरा ऑल्सो इन अ पोजिशन टू रिपेयर और रिप्लेस बाय हिमसेल्फ एनी पीस ऑफ इक्विपमेंट विच गॉट डैमेज। अब ये जो है ना वो इसका जो ये वाली लाइन है ये इसका मेन पॉइंट है। लेट मी गो टू द प्रीवियस स्लाइड। प्रीवियस स्लाइड में आई एम सॉरी, ड्यू टू सम टेक्नोलॉजिकल रिस्ट्रिक्शंस आई कैन नॉट गो ओवर देयर। इफ यू कैन टर्न द पेज ऑन योर बुक यू विल सी दैट इन नंबर फोर, उसमें मेन जो पॉइंट है पैराग्राफ नंबर फोर में वो है इक्विपमेंट एंड क्लोथिंग। पैराग्राफ नंबर थ्री में थैंक्स टू मॉडर्न प्रोसीजर्स एनाटॉमिकल पिक्यूलियरिटीज एंड पैथोलॉजिकल ऑल्टरेशंस हैव बीन डायग्नोज। सो इफ यू आर लिसनिंग टू मी तो आप अपनी बुक पर जाकर उसे इसी तरह MP लिख सकते हैं। द आइसमैन इज प्रिजर्व इन इट्स ओन स्पेशलिटी डिजाइन स्पेशली डिजाइंड कोल्ड स्टोरेज चैम्बर। तो ये वाला जो फर्स्ट जो है वो ये अगेन इस पैराग्राफ का मेन पॉइंट है, या फिर आप टॉपिक सेंटेंस भी आप इसको कह सकती हैं। द ब्लॉक कंसिस्ट ऑफ टू आइडेंटिकल कोल्ड चैम्बर्स विद इंडिपेंडेंट रेफ्रिजरेशन सिस्टम्स। द ममी इज केप्ट इन वन ऑफ देम एट अ टेम्परेचर ऑफ -6 डिग्री सेंटीग्रेड एंड रिलेटिव एयर ह्यूमिडिटी ऑफ 98%। एन एग्जामिनेशन रूम एंड अ डीकंटामिनेशन रूम प्रीसीड द चैम्बर्स। विजिटर्स कैन व्यू द ममी थ्रू अ स्मॉल विंडो। तो ये आगे डिटेल्स दी गई हैं, ठीक है, इन डिटेल्स को आपने ब्रीफली अपनी समरी में मेंशन करना है। अ यूजफुल वे टू स्टार्ट समराइजिंग अ पैसेज इज टू नोट द टॉपिक सेंटेंस ऑफ ईच पैराग्राफ। तो हमने पैराग्राफ सेवन में देखा टॉपिक सेंटेंस द आइसमैन इज प्रिजर्व्ड है, सिक्स में हमने देखा टॉपिक सेंटेंस रैशनैलिटी एंड फंक्शनैलिटी ऑफ हिज इक्विपमेंट है, फाइव में हमने देखा द क्लोदिंग इज कम्पोज ऑफ अ कैप, नो वोवन मटीरियल्स वर यूज। तो बेसिकली पैराग्राफ फाइव और सिक्स जो हैं ये फोर्थ के साथ कनेक्टेड हैं। इनका टॉपिक सेंटेंस आपको नंबर फोर में मिलता है और वो है क्लोदिंग एंड इक्विपमेंट। दिस विल यूजली बट नॉट ऑलवेज बी द फर्स्ट सेंटेंस, हमेशा फर्स्ट सेंटेंस नहीं होता, कई बार जो है वो लास्ट सेंटेंस या फिर एंड मिड में पैराग्राफ के भी टॉपिक सेंटेंस मिल जाता है। After analyzing the text that is given in your book, let's look at the steps to writing a summary. अगर आप इन steps को follow करेंगे, आपको exactly अगर इनको follow करेंगे, तो आप summary writing बहुत आसानी से सीख जाएंगे। Number one, read and understand the prompt or writing directions. What are you being asked to write about? So, ये तो हमने task सीख लिया कि हमने कैसे किसी text को पढ़ना है और उसको कैसे हमने understand करना है। For example, summary of an article. Write a summary of an article. Your writing will be scored on how well you state the. अब ये आपको वो एक exemplary question आपको वो बता रहे हैं कि जब इस तरह का कोई question आता है तो आपने किन चीज़ पर focus करना है। ये वो tasks हैं जो यहाँ पर दिए गए हैं
और आपकी समरी इन टास्क के इर्द गिर्द घूमनी चाहिए, यानी कि आपने समरी भी अपनी मर्जी के पॉइंट्स के इर्द गिर्द नहीं करनी। आप देखें कि आपसे पूछा क्या गया है। स्टेट द मेन आइडियाज ऑफ द आर्टिकल। अब मेन आइडियाज हमने कैसे निकालने हैं, जो भी हमने पिछली स्लाइड में डिस्कस किया कि हर पैराग्राफ का एक अपना टॉपिक सेंटेंस होता है, तो आपने जो है हर पैराग्राफ का टॉपिक सेंटेंस ढूंढना है और उसको अंडरलाइन करके रखना है। आइडेंटिफाई द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिटेल्स दैट सपोर्ट द मेन आइडियाज। तो उन्हीं पैराग्राफ्स के अंदर टॉपिक सेंटेंस को सपोर्ट करने वाली जो डिटेल्स हैं, लेकिन सब डिटेल्स नहीं, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, वो आपने अंडरलाइन कर लेनी है साथ ही, वो भी हमने इकट्ठा कर लिया। राइट योर समरी इन योर ओन वर्ड्स एक्सेप्ट फॉर कोटेशन। तो ये मैंने आपको पहले बताया था कि आप डायरेक्ट जो कोटेशन मार्क्स में कोई अगर डायलॉग्स दिए गए हैं, आपने उनकी उनको जो है इंक्लूड नहीं करना है, बल्कि उसमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो निकाल कर अपने वर्ड्स में उसको कन्वर्ट कर देना है। एक्सप्रेस द अंडरलाइंग मीनिंग ऑफ द आर्टिकल, नॉट जस्ट द सुपरफिशियल डिटेल। तो बेसिकली हर आर्टिकल का ज़रूर एक मेन आइडिया होता है। बाकी तो हर पैराग्राफ के अपने अपने मेन आइडियाज होते हैं, लेकिन हर आर्टिकल का एक अपना मेन आइडिया होता है। तो आप ये देखें कि वो आखिरकार आर्टिकल के थ्रू आप तक क्या इंफॉर्मेशन पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। सेकेंड स्टेप इज टू रीड, थिंक अबाउट एंड अंडरस्टैंड द टेक्स्ट। तो पहले टेक्स्ट को आपने पढ़ना है, साथ साथ आपने उसके बारे में सोचना है कि आपसे क्या कहने की कोशिश की जा रही है और उसे समझने की कोशिश करनी है। रिव्यू द मटेरियल टू मेक श्योर यू नो इट वेल। यूज अ डिक्शनरी और कॉन्टेक्स्ट क्लूज टू फिगर आउट द मीनिंग ऑफ एनी इंपॉर्टेंट वर्ड दैट यू डोंट नो। नाउ इफ यू आर डूइंग क्लास वर्क, यू कैन ओपन अप अ डिक्शनरी एंड फाइंड द मीनिंग ऑफ द डिफिकल्ट वर्ड्स। बट इफ यू आर सिटिंग इन द एग्जामिनेशन, सो ऑफ कोर्स यू वुड नीड टू रिलाई ऑन द टेक्स्ट। और टेक्स्ट के अंदर जो इर्द गिर्द कॉन्टेक्स्ट है, यानी कि उसका जो सियाक व सबाक है, जो उसका बैकग्राउंड है, यू हैव टू पे अटेंशन टू दैट, कि उस सियाक व सबाक में किसी वर्ड का मीनिंग क्या बनता है। कॉन्टेक्स्ट क्लूज टू फिगर आउट द मीनिंग ऑफ एनी इंपॉर्टेंट वर्ड दैट यू डोंट नो। नंबर थ्री, थर्ड स्टेप इज टू टेक नोट्स। ऑलरेडी हमने पिछली स्लाइड में देखा कि मजीद हमने नोट्स बनाए, हम साथ साथ अंडरलाइनिंग करते गए, हम पैराग्राफ की हेडिंग्स देते गए और हम इम्पोर्टेंट आइडियाज़ को जो थे वो मार्क करते चले गए। नंबर फोर, राइट अ थीसिस स्टेटमेंट। थीसिस स्टेटमेंट वही आपका ये जो मेन आइडिया है वो है। इन अ सिंगल सेंटेंस स्टेट द मेन आइडिया ऑफ द आर्टिकल। द थीसिस स्टेटमेंट शुड मेंशन द अंडरलाइन मीनिंग ऑफ द आर्टिकल, नॉट जस्ट द सुपरफिशियल डिटेल्स। तो मैंने आपको बताया कि एक बड़े डॉक्यूमेंट का एक ही गोल होता है, और फिर उस एक गोल को सर्व करने के लिए डिफरेंट पैराग्राफ्स में डिवाइड करके उस गोल से रिलेटेड मजीद आइडियाज होते हैं। तो आपको सबसे पहले वो मेन गोल तलाश करना है कि उस टेक्स्ट का मेन गोल क्या है। पीछे हमने जो टेक्स्ट पढ़े हैं, सबसे पहला टेक्स्ट हमने पढ़ा जिसके अंदर जिक्र था एक ऐसे लड़के का कि जिसको बिल्कुल भी सोसाइटी से एक्सपोजर नहीं मिला, ठीक है, एंड दैट वॉज कैस्पर हाउजर। नेक्स्ट टेक्स्ट में हमने पढ़ा स्वीट ड्रीम्स मेड बाय अ मशीन, कि कैसे एक मशीन जो है यूमेमी कोबो, वो मशीन कैसे आपको ख्वाब देखने में हेल्प करती है, जस्ट टू सी द स्वीट ड्रीम्स। एंड इन द नेक्स्ट टेक्स्ट दैट वी एनालाइज जस्ट अ फ्यू सेकेंड अगो, इट वॉज अबाउट ऑट्सी द आइसमैन, कि कैसे उसकी मम्मीफाइड हमें फ्रोजन बॉडी मिली और कैसे जो है वो साइंस ने उसकी बॉडी को एक्सप्लोर किया कि कॉज ऑफ उसका डेथ क्या था। स्टेप फाइव इज टू ऑर्गेनाइज एंड आउटलाइन द आइडियाज। सो इसके लिए मैं आपको टिप यही दूंगी कि जिस सीक्वेंस में वो सारे स्टेप्स फॉलो किए गए हैं, उस टेक्स्ट में आप उसी सीक्वेंस को ही फॉलो करें। राइट डाउन द इम्पॉर्टेंट डिटेल्स यू नीड टू इंक्लूड इन द समरी, पुट देम इन अ लॉजिकल ऑर्डर। लॉजिकल ऑर्डर जो है, इट शुड बी द सेम ऑर्डर, द ऑर्डर विच एग्जिस्ट इन द ओरिजिनल टेक्स्ट। नंबर सिक्स, सिक्स स्टेप क्या है, राइट योर एसे। ऐसे का मतलब कि आपकी ये जो समरी है वो आप लिखें। योर समरी शुड बी अबाउट 1/3 ऑफ द लेंथ ऑफ द ओरिजिनल आर्टिकल, यानी कि अगर आपका जो ओरिजिनल आर्टिकल है वो 9 पैराग्राफ्स का है, तो आपने उसको 3 पैराग्राफ्स में लिखना है। अगर आपके पास इतना टाइम है तो ट्राई टू काउंट ईच एंड एवरी सिंगल वर्ड और आप उसको 3 पर डिवाइड कर दें। फोकस ऑन द मेन पॉइंट ऑफ द आर्टिकल एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिटेल्स।
तो ये हमने पीछे जो आपकी बुक में से ऑर्थिडे आइसमंड है उसको एनालाइज करके हमने देखा कि हमने एक मेन आइडिया निकाला, और फिर हर पैराग्राफ को हमने एनालाइज करके हर पैराग्राफ का अपना टॉपिक सेंटेंस हमने निकाला है. यूज योर ओन वर्ड्स, अवॉइड कॉपिंग फ्रेजेस एंड सेंटेंसेस फ्रॉम द आर्टिकल अनलेस दे आर डायरेक्ट कोटेशन. लाइक आई सेड कि आपने डायरेक्ट जो डायलॉग्स हैं वो आपने एज इट इज कॉपी नहीं करने हैं. ट्राई टू यूज योर ओन सेंटेंसेस, योर ओन वर्ड्स, और आपको कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनको आप सब्स्टिट्यूट नहीं कर सकते, फॉर एग्जाम्पल कंप्यूटर या टेलीविजन, तो यू कैन यूज द वर्ड्स द वे दे आर. लेकिन जो बहुत एक्स्ट्रा वोकैबुलरी है, खूबसूरती के लिए ऐड की गई है, या आइडियाज़ का रेपिटेशन है, तो उसको आपने अवॉइड करना है. स्टेप 7 इज टू रिवाइज. हैव यू इंडेंटेड ऑल पैराग्राफ्स? इंडेंटेड का मतलब अगर आप देखें कि थोड़ा सा मेन एक जैसे ये मार्जिन है तो इसे थोड़ा सा स्पेस देकर आपने लिखना है. हैव यू कैप्चर्ड द मेन पॉइंट ऑफ द आर्टिकल? हैव यू इंक्लूडेड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिटेल्स? इज देयर सेंटेंस वराइटी? सेंटेंस वराइटी जो हमने सबसे पहले लेक्चर में डिस्कस किया था, जिसके अंदर आपके सिंपल सेंटेंसेस और कंपाउंड सेंटेंसेस, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस एंड कंपाउंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस आ जाते हैं. हैव यू अवॉइडेड राइटिंग शॉर्ट चॉपी सेंटेंसेस? आर देयर ट्रांजिशनल वर्ड्स एंड फ्रेजेस टू कनेक्ट आइडियाज? ट्रांजिशनल वर्ड्स के अंदर वी डिस्कस्ड फर्स्टली, सेकेंडली, थर्डली, देयर फोर, हाउएवर, नेवर द लेस, मोर ओवर, ये वाले जो अल्फाज हैं ये ट्रांजिशनल वर्ड्स कहलाते हैं. प्रूफ रीड एंड एडिट. दिस इज योर 8th स्टेप. चेक योर स्पेलिंग, ग्रामर एंड पंक्चुएशन. इज द वर्ब टेंस कंसिस्टेंट? ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है. अगर आपने पास्ट टेंस में समरी लिखी है तो आप पास्ट टेंस में ही लिखेंगी, अगर आपने प्रेजेंट में लिखी है तो प्रेजेंट में, लेकिन समरी सबसे ज़्यादा पास्ट टेंस में ही लिखी जाती है, बिकॉज इट इज़ अ समराइजेशन ऑफ द इवेंट्स दैट हैव ऑलरेडी अकर्ड. आर ऑल नेम्स स्पेल्ड करेक्टली एंड कैपिटलाइज? हैव यू अवॉइडेड राइटिंग रन ऑन सेंटेंसेस एंड सेंटेंस फ्रेगमेंट्स? आपने कहीं जो है ना किसी सेंटेंस को अधूरा तो नहीं छोड़ दिया? क्या आपके सेंटेंसेस एक कंप्लीट सेंस कन्वे कर रहे हैं? जो आप कहना चाह रहे हैं क्या वो सेंस कन्वे कर रहे हैं? नंबर 9. 9th स्टेप क्या है? राइट योर ड्राफ्ट. यूज ब्लू और ब्लैक इंक, स्किप लाइंस, राइट ऑन वन साइड ऑफ द पेपर ओनली, इंक्लूड अ टाइटल ऑन द टॉप ऑफ द लाइन. तो नॉर्मली टाइटल ऑलरेडी दिया हुआ होता है, आपने सिर्फ उसको समराइज करना है. ऑफ कोर्स एग्जाम में आप ब्लू इंक ही यूज करते हैं, तो ये स्टेप तो इतना ज़्यादा रेलिवेंट नहीं है आपके लिए. नंबर 10. रीड योर समरी वन लास्ट टाइम बिफोर यू टर्न इट इन. सो लुक फॉर केयरलेस स्पेलिंग, पंक्चुएशन एंड ग्रामर एरर्स, स्पेशली ओमिटेड वर्ड्स और लेटर्स. क्रॉस आउट एरर्स नीटली विद अ सिंगल लाइन एंड राइट द करेक्शन अबव. सो कोशिश करें कि आप पहले एक रफ ड्राफ्ट कंस्ट्रक्ट करें, और अपने ये जो दिन हैं अपार्ट फ्रॉम द एग्जामिनेशन, दीज नॉर्मल डेज, किसी भी आप टेक्स्ट को पकड़ें और उसकी समरी करने बैठ जाएं, खुद से इतनी ज़्यादा उस चीज़ की प्रैक्टिस करें. जो स्टेप्स आपको इन लेक्चर्स में बताए जा रहे हैं आप उन स्टेप्स को बार बार फॉलो करें, उन्हीं स्टेप्स को बार बार फॉलो करें. आर्टिकल पकड़ें, इंफॉर्मेशन रिपोर्ट पकड़ें, कोई साइंटिफिक जो है वो आर्टिकल पकड़ लें, और इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हुए जो कि आज के लेक्चर में हमने डिस्कस किया है, आप बार बार जो है वो समरी राइटिंग की अपनी स्किल्स को ऐसे प्रैक्टिस कर सकते हैं. सो हियर इज एन ओरिजिनल आर्टिकल अबाउट बैट. लेट्स रीड दिस आर्टिकल. आगे जाकर आपको इसकी समरी मिल जाएगी. इन द डिस्टेंट पास्ट मैनी पीपल थॉट बैट्स हैड मैजिकल पावर्स, बट टाइम्स हैव चेंज्ड. टुडे मैनी पीपल बिलीव दैट बैट्स आर रोडेंट्स दैट दे कैन नॉट सी एंड दैट दे आर मोर लाइकली दैन अदर एनिमल्स टू कैरी रेबीज. ऑल ऑफ दीज बिलीव्स आर मिस्टेकन. बैट्स आर नॉट रोडेंट्स, आर नॉट ब्लाइंड एंड आर नो मोर लाइकली दैन डॉग्स एंड कैट्स टू ट्रांसमिट रेबीज. Bats, in fact, are among the least understood and least appreciated of animals. Bats are not rodents with wings, contrary to popular belief. Like all rodents, bats are mammals, but they have a skeleton similar to the human skeleton. The bones in bat wings are much like those in arms and the human hands, with a thumb and four fingers. In bats, the bones of the arms and the four fingers of the hands are very long. This bone structure helps support the web of skin that stretches from the body to the ends of the fingers to form wings. अगर आपने ये दोनों पैराग्राफ जो हैं वो ध्यान से सुने हैं,
तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले तो ये इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ है। इसके अंदर जो है ना वो जो टॉपिक सेंटेंस है वो ये है, बैट्स इन फैक्ट आर अमंग द लीस्ट अंडरस्टूड एंड लीस्ट अप्रिशिएटेड ऑफ एनिमल्स। इट मीन्स कि जो आर्टिकल है वो बेसिकली हमें बैट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देगा और हमारी बहुत सारी गलत फहमियाँ दूर करेगा। ओके, नाउ इन दिस नेक्स्ट पैराग्राफ वो हमें ये बताना चाह रहे हैं कि बैट्स आर नॉट रोडेंट्स। बेसिकली ये बैट्स का जो फिजिकल स्ट्रक्चर है उसके बारे में बात हो रही है। ठीक है, तो हम बात कर सकते हैं कि हम कह सकते हैं ये बैट्स के स्केलेटन के बारे में है। ठीक है, या फिर जो है वो आप कह सकते हैं कि उसका जो फिजिकल स्ट्रक्चर है उसके बारे में है। आप ये भी इसको कह सकते हैं फिजिकल और एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर। ऑल्दो बैट्स कैन नॉट सी कलर्स, दे हैव गुड विजन इन बोथ डिम एंड ब्राइट लाइट। सिंस मोस्ट बैट्स स्टे इन डार्कनेस ड्यूरिंग द डे एंड डू देयर फीडिंग एट नाइट, दे डू नॉट यूज देयर विजन टू मेनूवर इन द डार्क बट यूज अ प्रोसेस कॉल्ड एकोलोकेशन। दिस प्रोसेस एनेबल्स बैट्स टू इमिट साउंड्स फ्रॉम देयर माउथ दैट बाउंस ऑफ ऑब्जेक्ट्स एंड अलाउ देम टू अवॉइड द ऑब्जेक्ट्स व्हेन फ्लाइंग। They use this system to locate flying insects to feed on as well. Typically, insect-eating bats emerge at dusk and fly to streams or ponds where they feed. They catch the insects on their wingtip, a tail membrane, and fling them into their mouths while flying. तो यहाँ पर जो है वो आप देख रहे हैं कि ये सारा उनकी हंटिंग और उनकी ईटिंग हैबिट से रिलेटेड है। यहाँ पर बात शुरू हुई है कि बैट्स कैन नॉट सी कलर्स, दे हैव गुड विजन इन बोथ। अब इसमें से हमें टास्क ये है कि हमें इसमें से टॉपिक सेंटेंस ढूंढना है। सेंटेंस हमारा है एकोलोकेशन के बारे में जो हमें इंफॉर्मेशन दी जा रही है। सिंस मोस्ट बैट्स स्टे इन डार्कनेस ड्यूरिंग द डे एंड डू देयर फीडिंग एट नाइट, दे डू नॉट यूज देयर विजन टू मेनूवर इन द डार्क बट यूज अ प्रोसेस कॉल्ड एकोलोकेशन। एकोलोकेशन जो है और इससे रिलेटेड जो ये इंफॉर्मेशन आ रही है, दिस प्रोसेस एनेबल्स, यानी कि ये जो प्रोसेस है ये इसका टॉपिक सेंटेंस है और ये हमें बता रहा है कि एकोलोकेशन उनको कैसे हेल्प करता है। इट हेल्प्स देम टू नॉट टू यूज देयर विजन एट नाइट बट इट इज़ यूज to help them to locate food at night. There are about 1000 species of bat ranging in size from the bumblebee bat which is about an inch long to the flying fox which is 16 inches long and has a wingspan of 5 feet. Each type of bat has a specialized diet. For 70% of bats the diet is insects. Other types of bats feed on flowers, pollen, nectar and fruit or on small animals such as birds, mice, lizards and frogs. इसके अंदर दो तरह की इंफॉर्मेशन जो है वो दी जा रही है। एक तो स्पीसीज के बारे में बात हो रही है और दूसरा जो है ना उनकी स्पेशलाइज्ड डाइट के बारे में बात हो रही है। वन स्पीसीज ऑफ बैट फीड्स ऑन द ब्लड ऑफ लार्ज मैमल्स। दिस इज द कॉमन वैम्पायर बैट व्हिच लिव्स ओनली इन लैटिन अमेरिका एंड इज प्रोबेबली बेस्ट नोन फॉर फीडिंग ऑन द ब्लड ऑफ कैटल। Unfortunately, in an attempt to control vampire bat populations, farmers have unintentionally killed thousands of beneficial fruit and insect-eating bats as well. Bats, in fact, perform a number of valuable functions. अब यहाँ से जो बात शुरू हो रही है वो bats के valuable functions की बात शुरू हो रही है। ये जो ऊपर वाला paragraph है ये एक खास species की जो है वो बात हो रही है। इसके अंदर ये बेसिकली पिछले वाले पैराग्राफ से जो है वो कनेक्टेड है और नॉर्मली जो इसका टॉपिक सेंटेंस बनेगा वो शायद इन माय ओपिनियन ये बनेगा कि थाउजेंड्स ऑफ बेनिफिशियल फ्रूट एंड इंसेक्ट ईटिंग बैट्स हैव बीन किल्ड। बैट्स इन फैक्ट परफॉर्म अ नंबर ऑफ वैल्यूएबल फंक्शंस। देयर ग्रेटेस्ट इकोनॉमिक वैल्यू इज इन एलिमिनेटिंग इंसेक्ट पेस्ट। Insect eating bats can catch 600 mosquitoes in an hour and eat half their body weight in insects every night. In many tropical rainforests, fruit eating bats are the main means of spreading the seeds of tropical fruits.
Nectar feeding bats pollinate a number of tropical plants. If it were not for bats, we might not have peaches, bananas, mangoes, guavas, figs or dates. तो यहाँ पर फंक्शंस डिफरेंट जो फंक्शंस हैं उनकी बात हो रही है. सबसे पहला जो फंक्शन है वो क्या है, एलिमिनेटिंग इंसेक्ट पेस्ट. ठीक है, तो इसके अंदर हमें बताया जा रहा है कि 600 मस्कीटोज जो हैं वो उनको पकड़ सकती हैं एंड ईट हाफ देयर बॉडी वेट. फिर उसके बाद जो है ना, स्प्रेडिंग द सीड्स ऑफ ट्रॉपिकल फ्रूट्स. तो बेसिकली ये इस टॉपिक सेंटेंस से रिलेटेड है, वैल्यूएबल फंक्शंस. तो बैट्स क्या क्या फंक्शंस परफॉर्म करती हैं, सबसे पहले एलिमिनेटिंग इंसेक्ट पेस्ट, सेकेंड इज द स्प्रेडिंग द सीड्स ऑफ ट्रॉपिकल फ्रूट्स. टुडे द सर्वाइवल ऑफ मेनी बैट स्पीसीज इज अनसर्टन. अब यहाँ पर बात हो रही है सर्वाइवल की. सर्वाइवल ऑफ मेनी बैट स्पीसीज इज अनसर्टन, ये इसका टॉपिक सेंटेंस हो गया. 60% ऑफ बैट्स डू नॉट सर्वाइव पास्ट इन्फेंसी. सम आर किल्ड बाई प्रेडिटर्स सच एज आउल्स, हॉक्स, स्नेक्स एंड अदर मीट ईटिंग क्रीचर्स, बट मोस्ट आर विक्टिम्स ऑफ पेस्टिसाइड्स एंड अदर ह्यूमन इंट्रूजन्स. इन कार्लसबैड कैवर्न्स, न्यू मैक्सिको, वेयर देयर वर वंस 8 मिलियन बैट्स, देयर आर नाउ अ क्वार्टर मिलियन. एट ईगल क्रीक एरिजोना, द बैट पॉपुलेशन ड्रॉप फ्रॉम 30 मिलियन टू 30,000 इन 6 ईयर्स. अब ये जो इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है ये फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है. इस तरह की इन्फॉर्मेशन अगर आप अपनी समरी में इंक्लूड नहीं भी करेंगे तो दैट इज फाइन. बैट्स ऑफन हैव बीन बर्डन्ड विद अ बैड रेपुटेशन, परहैप्स बिकॉज दे आर नॉट द वार्म कडली सॉर्ट ऑफ एनिमल वी लव टू लव. हाउएवर देयर अनयूजुअल फिजिकल फीचर्स शुड नॉट लीड अस टू ओवर एस्टिमेट देयर हार्म और टू अंडर एस्टिमेट देयर वैल्यू. तो ये जो है वो इसकी क्या कहते हैं टॉपिक सेंटेंस हो गया. अनयूजुअल फिजिकल फीचर्स should not lead us to overestimate their harm or to underestimate their value. Let's read its summary. So first we will have the introduction. Start with a summary or overview of the article, which includes the author's name and the title of the article. Finish with a thesis statement that states the main idea of the article. In the article Bats by Debbie Dean, we learn that in contrast to some mistaken belief, bats are not blind rodents that usually have rabies. They have sight, are mammals, and are not especially likely to carry rabies. Bats are relatively misunderstood and unappreciated. So, iske andar se unhone kya kiya? Ki unhone tamam jo factual information thi usko utha liya aur uske words ko as it is unhone use kar liya. Kya? के ब्लाइंड रोडेंट्स वाला वर्ड उठाया है उन्होंने, ठीक है, और उसके बाद जो है वो उनके बारे में फैक्चुअल इंफॉर्मेशन दी, क्योंकि ऑफ कोर्स मैमल्स को मैमल्स ही कह सकते हैं, उन्हें और कुछ नहीं कह सकते. बॉडी पैराग्राफ, द नंबर ऑफ पैराग्राफ्स इन योर समरी डिपेंड्स ऑन द लेंथ ऑफ द ओरिजिनल आर्टिकल. योर समरी शुड बी अबाउट 1/3 द लेंथ ऑफ द ओरिजिनल आर्टिकल. स्टार्ट ईच बॉडी पैराग्राफ विद अ टॉपिक सेंटेंस. ईच पैराग्राफ फोकसेस ऑन अ सेपरेट मेन आइडिया and just the most important details from the article. Put the ideas from the essay into your own words. Avoid copying phrases and sentences from the article. Use transitional words and phrases to connect ideas. So we have discussed all these points. Ab ye sare points summary mein kaise aate hain, isko hum analyze karte hain. Interesting physical features. They have similar bone structure and skeletons to that of humans. So they are not winged rodents, they are colorblind, so they use echolocation if there is not sufficient light, otherwise their sight is enough. Species of bats total about 1,000. The species come in a variety of sizes and have unique diets. Most eat insects, but some eat plant products and small animals. However, vampire bats drink blood, which can be harmful to livestock. Farmers have accidentally killed many innocent bats while trying to rid themselves of vampire bats. Bats can actually be helpful to humans. An important trait of bats is their ability to destroy many unwanted bugs. They also spread fruit seeds and pollinate plants. However, the survival of bats is not known because many are killed by human disruptions and predators. The bat population has dropped steadily and many continue to drop. So you can see that in the body paragraph, aap dekhen ke jo bhi cheeze maine kaha tha ke examples jo hain wo usme include nahi karna, तो वो इंक्लूडेड नहीं है
और साथ ही हमने जो पॉइंट्स अंडरलाइन किए थे वो वाले पॉइंट्स इंक्लूडेड हैं, और ये सारी बॉडी पैराग्राफ जो हैं वो अपने वर्ड्स में लिखे गए हैं। कंक्लूडिंग पैराग्राफ समराइज द मेन आइडिया एंड द अंडरलाइन मीनिंग ऑफ द आर्टिकल। होपफुली वी विल रियलाइज दैट ऑल द बैट्स लुक डिफरेंट देन आवर फेवरेट एनिमल्स, वी कैन लर्न टू एक्सेप्ट एंड एडमायर देयर वैल्यू एंड यूनिकनेस। सो थ्रू दिस यू माइट हैव द आइडिया कि समरी जो है वो कैसे लिखी जाती है। आई होप दैट थ्रू टूडेज डिटेल लेक्चर यू माइट हैव गॉटन द आइडिया हाउ यू हैव टू राइट अ समरी, हाउ यू हैव टू एनालाइज द इंफॉर्मेटिव टेक्स्ट, हाउ यू हैव टू ब्रेक इट डाउन इंटू स्मॉलर चंक्स जस्ट टू अंडरस्टैंड हाउ द डिफरेंट आइडियाज आर कनेक्टेड टू द मेन आइडिया। सो योर टास्क फॉर यूनिट 5 इज टू डू एक्टिविटी 5.3 विच इज फाइंडिंग द मीनिंग्स टू द डिफिकल्ट वर्ड्स रिलेटेड टू द पैसेज गिवन इन द बुक, एंड यू ऑल्सो हैव टू रीड द पैसेज द एक्सटिंक्शन क्राइसिस एंड कम्प्लीट द एक्टिविटी 5.4 to 5.8। I have specially included this slide just to give you an idea what is the course outline for your course with the code ENG111. This is the course outline for English 1. So you can keep it safe with you, or you can take a snapshot of this, or you can take a screenshot of this. So I have included this in this lecture. So the lecture for today and tomorrow has formally ended. Stay well, stay safe. Allah Hafiz.